नमस्कार दोस्तों, दवा जानकारी चैनल में आप सभी लोगों को स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे एक आयुर्वेदिक कॉफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है दोस्तों अडुलसा हर्बल कॉफ सिरप। इसका इस्तेमाल दोस्तों खांसी को रोकने के लिए किया जाता है। तो वीडियो में चर्चा करेंगे दोस्तों इस सिरप के यूज़ के बारे में डिटेल्स में, डोज का मात्रा क्या होता है, साइड इफेक्ट के बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही साथ इसका प्राइस क्या होता है, कौन से कंपनी का सिरप मिलता है। तो पूरी डिटेल्स में दोस्तों चर्चा करेंगे इस सिरप के बारे में। जरूर दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें, और उससे पहले दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो जरूर दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए जो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। तो दोस्तों अडुलसा कॉफ सिरप ये दोस्तों 100 ml बॉटल पैकिंग में आता है। ये सिरप आपको मेडिकल स्टोर में, ऑनलाइन में, सभी जगह उपलब्ध हो जाएगा दोस्तों। इसका कीमत दोस्तों 70 to 90 रुपीज़ होता है। अलग अलग कंपनी का अलग अलग प्राइस हो सकता है दोस्तों। इसमें जो मूल कंटेंट इंग्रेडिएंट के बारे में यदि बात किया जाए तो अडुलसा दोस्तों इसमें मूल कंटेंट रहता है। जैसे कि दोस्तों अडुलसा के साथ तुलसी होगा, साथ ही साथ क्रांतिकारी, हल्दी, यस्ती मधु, त्रिकाटू, मिरी, लंगम, ये सारे हर्ब्स, ये सारे कंटेंट जड़ी बूटी दे के इस सिरप में इस्तेमाल किया गया है दोस्तों। अडुलसा सिरप दोस्तों ज़्यादातर ओमकार कंपनी का ही आता है। इसका इस्तेमाल के बारे में यदि बात किया जाए तो ये एक हर्बल कॉफ सिरप है दोस्तों, खांसी को रोकने के लिए। यदि आपको वेट कॉफ है, ड्राई कॉफ है, मतलब सूखी खांसी है, गीली खांसी है जिसमें बलगम आता है और एक में बलगम नहीं आता है, तो इन सभी प्रकार खांसी को दूर करने के लिए इस सिरप को डॉक्टर लेने को सलाह देता है। इनके अलावा यदि आपको ब्रोंकाइटिस की समस्या होता है, फेफड़ों में इन्फेक्शन की समस्या होता है, गले में खारापन लगता है, सोर थ्रोट की समस्या होता है, उसमें भी दोस्तों ये जो सिरप है प्रयोग में लाया जाता है। बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। और पुरुष महिला दोनों ही दोस्तों इस सिरप को इस्तेमाल कर सकता है। कैसे इसका डोज के बारे में यदि बात किया जाए तो दोस्तों 1 से 2 चम्मच जो सिरप है इसको वार्म वाटर, गर्म पानी के साथ मिक्स करके घोल के पीना होता है दोस्तों। दिन में 3 बार तक दोस्तों इस सिरप को आप ले सकते हो, और 7 दिन तक आपको कंटिन्यू करने को सलाह देता है दोस्तों, जिससे आपको खांसी की जो समस्या है वो दूर हो जाता है। और कुछ कंडीशन को जरूर ध्यान रखना है यदि इस सिरप का इस्तेमाल करो। जैसे यदि कोई प्रेग्नेंट लेडी है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर है, और छोटे बच्चों से यदि आप एल्कोहल का सेवन करते हो, अदर मेडिसिन लेते हो, तो उस सारे कंडीशन में दोस्तों इस सिरप का यूज़ आपको नहीं करना है, डॉक्टर को सलाह लेना है। डॉक्टर यदि आपको लेने को सलाह दे तभी दोस्तों इस सिरप का आप इस्तेमाल करें दोस्तों। अब जानेंगे साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों एक हर्बल प्रोडक्ट है, इसके इस्तेमाल करने से किसी प्रकार साइड इफेक्ट आपको नहीं है, और ये सिर्फ आपको हर एक जगह मिल जाएगा, मेडिकल शॉप से लेके ऑनलाइन सभी जगह में उपलब्ध हो जाएगा। तो इस सिरप लेने से आपको किसी प्रकार साइड इफेक्ट नहीं होगा दोस्तों। तो यही था दोस्तों अडुलसा हर्बल कॉफ सिरप का सब कुछ। आई होप कि दोस्तों वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो जरूर दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए जो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।